मैं प्रोफेसर विजय जी चीफ एडवाइजर प्रेरणा पीठ वी हैव बीन वर्किंग टू प्रेरणा पीठ एंड एन जी ओ फॉर दी इंकल्केशन ऑफ द मॉरल वैल्यूज अमंग द स्टूडेंट्स ऑफ स्कूल सेवन एट एक्चुअली पिछले दस साल तो 2015 हज़ार पंद्रह आशीर्वाद जोड़ा है पद्म डॉक्टर राहुल जी का मिले है सर अस्सी के अज तक होती स्कूल जो है इंपैक्ट है और पच्चीस हज़ार स्टूडेंट जो है उन्होंने मॉरल वैल्यू के लिए एक रिटिन बुकलेट प्रोवाइड करते हैं जान हस्तिया भी जी है वो जीवन संबंधन पढ़ के बच्चों अजेंट करते हैं कि दस क्वेश्चन फ्रेम किए हैं सर अच्छी जवाब में ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਔਰ ਬੜੀ ਹੈਰਾਨੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਖੂਬਸੂਰਤ ਨੇ ਕਿੱਦੋਂ ਮੈਂ ਵੀ ਸਮਝਣਾ ਜਿਹੜਾ 40 ਸਾਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਉਸ ਤਰੀਆ ਨਾ ਅੱਛਾ ਅਬੀਮੋਸ਼ਨ ਹੋ ਕੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖੂਗਾ ਜਿਹਨਾਂ ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸੀ ਤੇ ਵੈਲਿਊਏਟ ਕਰਕੇ ਐਨਲ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਔਰ साँची कोशिश जारी है कि साइड सारी दुआ केपरेटी जारी रखा सू उम्मीद है कि जी मॉरल वैल्यूज है जो बहुत सही ने सारी मुसीबत जड़ ही मॉरल वैल्यू डीग्रेडिशन है वैल्यू की वो अगर चेत करके भजन सारा जो है थैंक यू थैंक यूम मैं रेखा बंसल एजुकेटर विथ थर्टी प्लस ईयर्स ऑफ टीचिंग एक्सपीरियंस पेरेंटिंग कोच एंड चाइल्ड काउंसलर और यहाँ प्रेरणा पीठ की तरफ से एडवाइजर होने के नाते आज का जो प्रोग्राम है लिए मैं बधाई देना चाहती हूँ सबको जिस तरह से ये कार्यक्रम आयोजित किया है श्री मित्तल जी ने वो से कहना भी कम है उन्होंने जिस तरह के प्रयास किए हैं यहाँ पर सबको लाने के लिए बच्चों को मॉरल एजुकेशन पर आगे शिक्षा देने के लिए उन्होंने किया है उन्होंने उनके उन्हों, उन्हों अनुसार क्या है सब सिर्फ अर्निंग का ही साधन नहीं है सर एक जीवन जीना सिखाती है ये जो हमारे नैतिक मूल्य के शिक्षा देने की मकसद यही है कि हमें कैसे जीवन जीना है आगे हमारे नैतिक मूल्यों को आगे लेकर जाना है ताकि हमारा देश तरक्की करे हमारा समाज तरक्की और हम आगे बढ़ते जाए और सब एक और चीज चाहूंगी मैंने पर्सनली महसूस आजकल के जैसे इस दुनिया में जैसे चल रही है टेक्नोलॉजी की दुनिया कहीं ना कहीं तो पेरेंट्स और बच्चों का आपस में जा रहा है कनेक्शन को भी बल देने के लिए खुद करने के लिए तो ये मैं तो बोलूंगी अभियान ही चलाया है और जिस तरह से ये आगे लेकर के जाएंगे मुझे पूरा विश्वास है जरूर सफल होंगे आगे उनके अनुसार की हम खन पैदा करने हैं खाली इंडियन आइडल ही नहीं और हमें ज्यादा से ज्यादा विवेकानंद लेकर करके अलग ही दिशा में जाएगा आगे। आगे। yes. आगे। हाँ, जैसे कि ये प्रोग्राम सारा हमारा डॉक्टर सरदारा सिंह जी की अध्यक्षता में होता है और आज उनको सम्मानित भी किया जा रहा है ये हमारे लिए बहुत ही सौभाग्य की बात है कि हम उनकी छत्र छाया में कर रहे हैं इसके अलावा डॉक्टर वॉन्डर के जानते हैं सी से हैं और डॉक्टर औलख भी हैं जो कि यू के वाइस चांसलर हैं इसके अलावा और भी बहुत सारी डिग्नेटरीज ऐसी हैं जो तो हमारे लिए इस प्रोग्राम की शोभा बढ़ाने के लिए यहाँ पर आए हुए ये yes, बहुत अच्छा सवाल पूछा ये आपने एक्चुअली ये वाली एज ऐसी है एज पेरेंटिंग कोच एंड चाइल्ड काउंसलर होने के नाते मैं बोलना चाहूंगी कि ये एज सबसे ज्यादा क्या बोलेंगे कि उच्च श्रृंखलता होती है एज के बच्चों में ये एज अडेप्ट कर लेती है चीज़ों को समझ लेती है थोड़ा सा उनको इस डायरेक्शन में डाला जाए एक अच्छे अच्छे डायरेक्शन की तरफ डाला जाए तो ईजी है उनके लिए ये थोड़ा सा ईजी है ऊपर तो के लिए हम बना रहे हैं एक तरह से रूप को मजबूत फाउंडेशन डाल रहे हैं इन बच्चों को एजुकेशन। तो इससे हमें पूरा पूरी उम्मीद है आगे जैसे बोलते हैं टीन तो ये टीन में ग्रो तो करने वाले हैं आगे और बड़े होंगे ऑलरेडी तो पता है हमें क्या करना है डायरेक्शन आगे अच्छा हमारे लिए अच्छा होगा ताकि ये गलत डायरेक्शन में नाम जी मैं आज इस प्रेरणा तो पीठ के प्रोग्राम शामिल होकर बहुत ही खुशी हो रही है प्रेरणा पीठ एक ऐसी संस्था है जहाँ सोच और इन विजन का जिनी तारीफ की जाए उ घट इस प्रेरणा पीठ के सोच समझने अच्छा। की कोशिश करिए अजे बच्चों शिक्षा किताबी शिक्षा ही नहीं जरूरी उन्होंने एक अच्छे इंसान बनाना भी बहुत जरूरी ਇਰਨਾਪੀਟ ਹੈ ਸਭ ਫੋਕਸ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਅੱچھے ਜਿਹੜੇ 6th 7th 8th ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਹਨ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹੀ ਉਮਰ ਹੈ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਤੇ ਵੀ ਤੇਦਾ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਚਿੱਤਰ ਹੈ ਉਹਦਾ ਨਿਰਮਾਣ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝ ਆਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਇਨਸਾਨ ਬਣਨਾ ਹੈ ਉਹ ਪ੍ਰੇਰਣਾ ਪੀਟ ਹੈ ਕੀ ਸੋਚ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਉਸ ਉਮਰ ਦੇ ਔਰ ਉਸ ਕਲਾਸਿਸ ਦੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰ ਅੱਛੇ ਹੋਣ ਵਿਵੇਕ ਆਵੇ ਔਰ ਇੱਕ ਨੇਕ ਇਨਸਾਨ ਬਣਨ ਔਰ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਤੇ ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਨਾਲ ਹਰ ਹਾਲਤ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਔਰ ਅੱਗੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਔਰ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਪੈਟਰੋਟਿਜ਼ਮ ਦਾ ਇੱਕ ਅਸਬਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹਿ ਜਾਵੇ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਵੇ ਪਰ ਉਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਅਚੀਤਾ ਪਾਇਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਅੱਛਾ ਇਨਸਾਨ ਬਣਨ ਸੱਚਾ ਅਸੀ ਬਣਨ ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਬਣਨ ਔਰ ਆਪਣੇ ਹਾਜ਼ੇ ਵਿੱਚ ਕੈਰੀਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਤਕੀ ਦਾ ਸਾਧਨ ਬਲ ਸਤ ਇਸ ਕੁਛ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਪੀ ਤੇ ਹੈ ਤੇ ਅਠਵਾਂ ਆ ਹੈ ਅਧੁਮਾ ਔਰ ਸਈ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਤੇ ਇੱਕ ਖਾਸ ਕਰਦਾ ਔਰ ਸਈ ਤਕੀ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਹਮਿਆਬੀ ਲਈ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ करूंगा कि